देखिए दोस्तों, सभी कंपनी वाले एक सेटिंग देती है आवाज़ बढ़ाने के लिए मोबाइल का, और आपका भी मोबाइल का आवाज़ 200 गुना बढ़ाना चाहते हैं तो सेटिंग में जाने का पहले सेटिंग और बाद में साउंड सन वाइब्रेशन में क्लिक करने का, वॉल्यूम पर क्लिक करने का और इसको मीडिया वॉल्यूम लिमिट इसको ऑन करने का है आपको, और इसको 100 तक करने का है। आपका मोबाइल का आवाज़ 100 गुना बढ़ जाता है। प्लीज़ एंड सब्सक्राइब माय चैनल, दोबारा नहीं मिलेगा है।